दोस्तों, ये जो किला आप देख रहे हो ये कोई मामूली किला नहीं बल्कि भानगढ़ का किला है। जी हाँ, ये वही किला है जहाँ पर सूर्यास्त के बाद किसी को अंदर नहीं जाने दिया जाता। बट ऐसा क्यों? दरअसल आज से 500 साल पहले यह जगह काफ़ी खुशहाल हुआ करती थी। सभी लोग एक दूसरे की मदद करते थे। लेकिन इनकी खुशी को शायद किसी की नज़र लग गई और वो था एक तांत्रिक, क्योंकि उस तांत्रिक की नज़र गाँव की सबसे खूबसूरत राजकुमारी रत्नावती के ऊपर पड़ गई, जिसे वह पाने के लिए अलग अलग तरीके खोजने लगा। एक बार उसने एक परफ्यूम गिफ्ट किया। राजकुमारी रत्नावती को इसे देखकर थोड़ा सा शक हुआ कि इस परफ्यूम में कुछ गड़बड़ है। बाद में जब रत्नावती को पता चला कि यह कोई परफ्यूम नहीं बल्कि उस तांत्रिक की साजिश है उसे पाने के लिए, तब राजकुमारी ने उस तांत्रिक को मौत के घाट उतार दिया और मरते मरते उस तांत्रिक ने इस पूरे गाँव को श्राप दे दिया कि आज के बाद इस गाँव में कोई भी रह नहीं सकेगा और राजकुमारी भी एक प्रेत बनकर इस पूरे महल में भटकती रहेगी और उसे मुक्ति नहीं मिलेगी। दोस्तों, तो अगले साल पास के एक राजा ने हमला कर दिया, जिसके बाद गाँव के लोग और राजा समेत सभी लोग मारे गए। तब से यह किला ऐसे ही वीरान पड़ा है। कमेंट में जय बजरंगबली जरूर लिखिएगा।